इधर बिजनौर में सुबह से हो रही मूसलाधार बारिश ने लोगों को उमस भरी गर्मी से राहत दिलाई है। लगातार बारिश से गन्ना और धान की फसलों को भी बड़ा फायदा पहुंचा है। ग्रामीण रवि ने बताया कि बारिश किसानों के लिए बेहद लाभदायक साबित हो रही है। हालांकि तेज बारिश के चलते जिले के कई इलाकों में जल भराव की समस्या भी देखने को मिल रही है, जिससे लोगों को आवागमन में परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। रवि कुमार। अच्छा, ये बारिश हो रही है, बारिश के बारे में क्या बताना है? बारिश भी बहुत बढ़िया हो रही है, ऊपर वाला का रहम बरस रहा है। एक तो किसानों ने मुंजी लगाई थी, सबसे बढ़िया मुंजी के लिए हो, ठीक है। अब गर्मी हो रही थी, सबसे बढ़िया गर्मी को राहत हो रही है। बहुत गन्ना बहुत बढ़िया होगा आपको किसानों के लिए, ठीक है। एक तो किसानों ने मुंजी लगाई है। अच्छा, जैसे आप बारिश में नहा रहे हैं तो क्या आनंद ले रहे हैं? आनंद ले रहे हैं, मजे ले रहे हैं जी। ऊपर वाला रोज ऐसी बारिश बरसाओ बस। रवि कुमार।